वेलकम बैक टू माय चैनल। ये है एक चांदनी या क्रेप जास्मिन का पौधा। ये एक समर फ्लावरिंग प्लांट है। ये एक हार्डी प्लांट के रूप में भी माना जाता है। फ्लावरिंग इसकी समर में स्टार्ट होती है, इसलिए इसको रिच फॉस्फोरस फूड की बहुत ज़रूरत होती है, जैसे बोन मील, बनाना पील फर्टिलाइज़र या ऑनियन पील फर्टिलाइज़र। इसकी अच्छी शेप के लिए इसे टाइम टू टाइम प्रूनिंग करना ज़रूरी होता है। इसके और भी नाम है, जैसे पिनवील फ्लावर, मिल्क फ्लावर भी कहते हैं। इस प्लांट के फ्लावर्स को भगवान के पूजे में भी चढ़ाया जाता है, इसलिए हर गार्डनर को अपने गार्डन में इसे ऐड करना चाहिए। सब्सक्राइब एंड हैप्पी गार्डनिंग।